तो देखिए कितना काला काला बादल घेर रहा है, लेकिन एक को बूंदी नहीं गिर रहा है दोस्तों। पूरा जिला के आदमी परेशान है। पानी चला चला खेते में कैसो कैसो धान पानी जिया रहा है दोस्तों। देख लीजिए चारों ओर बादल है, लेकिन एक बूंदी का नामो निशान नहीं है दोस्तों। देखिए कितना काला बादल है। उधर देख लीजिए आप लोग से हाथ जोड़ के विनती है, दुआ करिए कि बारिश हो जाए हमारे गांव में दोस्तों। बहुत हम लोग पानी बगैर बहुत परेशान हैं।